हाय गाइस। आजकल बागेश्वर धाम के जो बाबा हैं वो बड़ा परिचित हैं, क्योंकि उनका भाई जो था शालिग्राम, वो एक दलित के घर में जा कर के शादी के माहौल में कट्टा उट्टा लहराया था और उनको धमकी दी थी जान से मारने की। और इसी के ऊपर उनको SC/ST एक्ट के तहत केस हो गया उनके ऊपर और उनके भाई के ऊपर 6 दिनों से लापता हैं वो लोग। पखंडवाद का तो जड़ हो गया है भारत देश में।